हेलो प्लांट लवर्स। सावनी का पौधा एक बहुत खूबसूरत सजावटी पौधा है। इसे प्राइड ऑफ इंडिया भी कहते हैं। गर्मी और बरसात में गुच्छों में फूल आते हैं। पिंक, पर्पल, वाइट, मोव, रेड कलर के फ्लावर्स आते हैं। बड्स मटर के दाने जैसी होती है। इसकी मिट्टी में खाद ज़रूर मिला लेना चाहिए और डेली वाटर रिक्वायर्ड है क्योंकि नमी बहुत ज़रूरी है। जिनके पास ज़मीन है वो ज़मीन में लगाएं और जिनके पास गमले वो गमले में लगाएं। ये पौधा छोटा है मगर फूल देने लगा है।